Welcome to Lala Learning Kido. 5 birds name in English. Parrot, peacock, pigeon, hen, owl. वेरी गुड बच्चों। फिर से पैरट, पिकॉक, पिजन, hen, आउल। वेरी गुड बच्चों। पैरट, पिकॉक, पिजन, hen, आउल। वेरी गुड बच्चों। ओके बच्चों, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो मेरे इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बगल में बने बेल बटन को प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूं सबसे पहले आप तक पहुंचे।